अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद करते हैं सब फ्रेंड्स खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये आज आपको मुंदरे दिखा रहा हूँ। बिल्कुल ये बड़े हैं और आपको माशाल्लाह सिर्फ सैंपल चेक करा रहा हूँ। ये बड़े जो है ना, ये इसका सैंपल चेक करा रहा हूँ। ये देखिए माशाल्लाह से अभी दो दांत, नया दो दांत है, बिल्कुल एक दांत निकाला है। ये आप देख सकते हैं, नया दो दांत। और ये जो है ना, ये खीरा है। ये आपको सिर्फ सैंपल बड़ों का ये सैंपल दिखा रहा हूँ। और ये आप देख सकते हैं, इनका खर्चा यही है। ये देखिए ये कैसे पट्टे खा रहे हैं, ये पट्टे खा रहे हैं। आपको ये जो है ना, तो पट्टे बिल्कुल ही सूखे पट्टे हैं। ये देखिए कैसे खा रहे हैं। इनको जो ही डालोगे वो ही खाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये बिल्कुल ही नफा बख्श काम है। जो दोस्त खरीदना चाहता है अल्हम्दुलिल्लाह हमसे रब्ता करें। नादिर बलोच गोट फार्म इंशाल्लाह। ये देखते हैं बहुत ही बेहतरीन आला एक किस्म के हैं माशाल्लाह से। क्वालिटी खूबसूरत है। जो दोस्त खरीदना चाहता है अल्हम्दुलिल्लाह हमसे रब्ता करे। आपको मुनासिब प्राइस पे जानवर फरोख्त करेंगे इंशाल्लाह। ये आप देख सकते हैं, अभी मेरे पास 20 दाने हैं। जो दोस्त खरीदना चाहता है हमसे रब्ता करे, आपको बिल्कुल ही मुनासिब प्राइस पे जानवर मिलेंगे। ये आप देख सकते हैं, बहुत ही हेल्दी जानवर है। आज जुम्मे का दिन है, 28 तारीख दूसरा महीना 2020 है। माशाल्लाह से आप देख सकते हैं, बहुत ही हेल्दी जानवर अल्हम्दुलिल्लाह। जो दोस्त खरीदना चाहते हैं, ये नकोड़े देखें माशाल्लाह से, ये नस्लें देखें। आपको प्राइस भी बताता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें बहुत ही सस्ता माल है। जिस दोस्त को चाहिए वो हमसे रब्ता करे। ये देखें कैसे सूखे घास है वो ही खा रहे हैं। ये देखें माशाल्लाह, नकोड़े चेक रहे हैं इनके माशाल्लाह। जो दोस्त खरीदना चाहता है अल्हम्दुलिल्लाह हमसे रब्ता करे, आपको बिल्कुल ही मुनासिब प्राइस पे जानवर मिलेंगे। नादिर बलोच गोट फार्म इंशाल्लाह। आप ऑल पाकिस्तान का रेट चेक करें और हमारा रेट भी चेक करें माशाल्लाह से। आए हमारे फार्म का विजिट करें। ये देखें, ये नकोड़े देखें माशाल्लाह से, और ये नस्लें हैं हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। जिस दोस्त को चाहिए वो हमसे रब्ता करें। नादिर बलोच गोट फार्म। ये आप देख सकते हैं, बहुत ही हेल्दी जानवर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे पास इस वक्त 20 दाने हैं और बड़े और भी खड़े हैं। सिर्फ मैं सैंपल दिखाने के लिए आपको सैंपल दिखा रहा हूँ। ये बड़े भी देख सकते हैं माशाल्लाह से, छोटे भी देख लें। और छोटा बच्चा दिखा रहा हूँ, ऊपर ला चिट्टा बता जरा आइयो। ये देखे माशाल्लाह से, ये देखे क्वालिटी चेक करें। प्योर ही कक्का माशाल्लाह से, गुलाबी है। ये आप देख सकते हैं वाइट मुंह में। ये देखिए, ये नकोड़े चेक करें माशाल्लाह। और इसकी ये वेल भी आप चेक कर सकते हैं, नकोड़ा चेक कर रहे हैं माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत है। छोटे आपको चलते फिरते नजर आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जो दोस्त खरीदना चाहता है इंशाल्लाह हमसे रब्ता करें। मेरा रब्ता नंबर है 0333 213 44 24। नादिर बलोच गोट फार्म इंशाल्लाह। जो दोस्त आ सकते हैं आ जाए, हमारे फार्म का विजिट करें। और जो दोस्त बाहर रहते हैं, मैं उनको पैगाम देना चाहता हूं कि भाईजान ये देखें, इनका यही खर्चा है और आप खरीद सकते हैं। आपका शौक है भाईजान, आ नहीं सकते तो हमारे पास कार्गो की सहूलत होती है। ऑल पाकिस्तान में कार्गो करते हैं। नादिर बलोच गोट फार्म इंशाल्लाह से। आप देख सकते हैं, बहुत ही हेल्दी जानवर हैं। ये जो 3 तो बड़े हैं, बाकी जो छोटे हैं ये इनमें से सब के सब 17 दाने हैं। सब के सब नर हैं माशाल्लाह से, सारे मैल हैं। जिस दोस्त को चाहिए वो हमसे रब्ता करे इंशाल्लाह। आपको मुनासिब प्राइस बता रहा हूँ इंशाल्लाह, बिल्कुल ही गजब के सस्ते। ये आप देख सकते हैं, नकोड़े चेक करें अल्हम्दुलिल्लाह से। बहुत ही हेल्दी जानवर नादिर बलोच गोट फार्म, और बिल्कुल ही मुनासिब प्राइस पे आपको फरोख्त करेंगे। ये जो छोटे 17 दाने हैं, 3 बड़े हैं, एक ये खड़ा है और एक वो खड़ा है और एक ये खड़ा है। इससे अलावा जो बाकी है ना, ये 17 के 17 आपको 13,000 में फरोख्त करेंगे। 13,000 में। ये आप देख सकते हैं, अब लोग में है माशाल्लाह से, और सब नकोड़े वाले हैं माशाल्लाह से। आपको चलते फिरते नजर आ रहे हैं। रबू चले भाई, बहुत ही हेल्दी जानवर माशाल्लाह से। आप देख सकते हैं, इनको जो ही डालोगे वो ही खाएंगे। इनको आप खुला किसी पहली पे छोड़ देंगे, ये खुद ब खुद अपना पेट भर लेते हैं माशाल्लाह से। देख सकते हैं, मरकज है मेरे पास नादिर बलोच गोट फार्म। मुंदरों के लिए तो मेरा मरकज है भाईजान, मेरा तजर्बा है मुंदरों का माशाल्लाह से। और बहुत ही नफा बख्श काम है। ये सुन्नत ही भी है माशाल्लाह से। आप देख सकते हैं, बहुत ही हेल्दी जानवर है। और मेरा इलाका भी देख सकते हैं, सरसाब्ज इलाका है। मेरी निशानी, मेरे फार्म की निशानी ये टावर है। मेरा टावर के नज़दीक मेरा फार्म है।
और अल्हम्दुलिल्लाह हमने डंगर भी रखे हुए हैं, बच्चे भी रखते हैं, और राजनपुरी बकरियां भी होती हैं, नाची, टैडी, हर किस्म के जानवर हमारे पास होते हैं माशाल्लाह से। बकरी की जो ही बकरी चाहिए वो आपको मिलेगी, बकरा चाहिए वो मिलेगा, मुंदरा चाहिए, मुंदरी भेड़ चाहिए आपको अल्हम्दुलिल्लाह मुनासिब प्राइस पे मिलेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही हेल्दी जानवर, नादिर बलोच गोट फार्म। इंशाल्लाह इस वक्त इजाज़त चाहता हूँ। इंशाल्लाह ये आप देख सकते हैं बहुत ही हेल्दी जानवर हैं, खूबसूरत है माशाल्लाह से। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो बासानी बासहूलत आपको मिलती रहेगी। इंशाल्लाह इस वक्त इजाज़त चाहता हूँ। नादिर बलोच गोट फार्म, दुआ में याद रखिए, अपना ख्याल रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।